दोस्तों कभी कभी देखा जाता है कि कुछ लोग को रहता है कि जैसे कुछ भी खाना खा रहे हैं, जो खाना खाएं, खाना खाने के 1 घंटा 2 घंटा तो लगता है कि डकार आ रहा है, चाहे जैसे भी उसके खाना का जो कंटेंट है बाहर आ जाता है या उसी तरह का ढकार आता है, उसी स्मेल का। उसके लिए होम्योपैथिक में एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है एंटीम क्रूड 30। एंटीम क्रूड 30 को अगर आप 4 बूंद 3 बार ले रहे हैं कम से कम 15 दिन तक, तो जो इस तरह का कंडीशन आपको बहुत दिन से बना हुआ है, यानी जो भी खाना खा रहा है उसी का स्मेल आ रहा है, उसी की डकार आ रही है, तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।